हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक सहाबी का वाक़या बहुत खूबसूरत है, प्लीज़ ज़रूर सुन के जाइएगा। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में गिर गए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अर्ज़ किया, या अल्लाह, जिब्रील ने मुझे इतला दी थी कि सहाबी की ज़िंदगी ज़ोहर तक है, लेकिन ये क्या माजरा है। तो गैब से आवाज़ आई, ए मेरे हबीब, तकदीर में यही था कि इसकी ज़िंदगी ज़ोहर तक थी, लेकिन जब आपने इसकी शादी की और इसकी ख्वाहिश पूरी करने के लिए इसके लिए मीठा भी भेजा, तो रात को ये सहाबी खाना खाने के लिए अपनी बीवी के साथ बैठा ही था, अभी खाना खाया ही नहीं था कि दरवाजे पर फ़कीर ने आवाज़ लगाई कि मैं भूखा हूँ, अल्लाह के नाम पर कुछ दे दो। तो सहाबी ने बीवी से इजाज़त लेकर वो सारा खाना उस फ़कीर को दे दिया और वो मीठा जिसकी वो ख्वाहिश रखता था वो भी उस फ़कीर को दे दिया। फ़कीर को जब खाना दिया तो उस फ़कीर ने दुआ दी कि ए अल्लाह तेरी जोड़ी सलामत रखे और तुम्हें ज़िंदगी में खुशियाँ अता करे। तो मेरी इज़्ज़त की कसम, मुझे उस सहाबी की अदा बहुत पसंद आई और मैं फ़कीर की बात को टाल भी ना सका। सुभान अल्लाह। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर शेयर कीजिएगा।